मारुति अर्टिगा डीजल गाड़ी के इंजन में से काफ़ी ज़्यादा ओवर साउंड आ रहा था। जब हम गाड़ी चलाते थे तो इसके केबिन में इतना साउंड आता था जिससे हमारा सर दर्द करने लगता था गाड़ी चलाते समय। वो साउंड इसके रॉकरों की वजह से आ रहा था, क्योंकि इसके सारे के सारे रॉकर खराब निकले थे। और दूसरी चीज़, इस गाड़ी का जो टर्बो था, टर्बो भी खराब था, जिसकी वजह से गाड़ी वाइट स्मोक मार रही थी और पिकअप की भी प्रॉब्लम आ रही थी। तो इसके रॉकर भी हमें चेंज करना पड़ेंगे। और तीसरी चीज़, इस गाड़ी का जो टाइमिंग चैन सेट था वो भी काफ़ी ज़्यादा खराब हो चुका था, आवाज़ उसकी वजह से भी आ रही थी और लंबे समय से टाइमिंग चैन सेट चेंज नहीं किया गया था। इसलिए टाइमिंग चैन सेट और इसके रॉकर और इसका जो टर्बो है, तीनों चीज़ों को हमें चेंज करना पड़ेगा, तभी इस गाड़ी की ये प्रॉब्लम खत्म होगी। तो छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को